दोस्तों इन दो सौतेले भाई को पानी में एक खिलौने वाली बाइक मिल जाती है। एक भाई वो बाइक लेकर भागने लगता है और घर आकर सोचता है क्यों ना ऐसी एक बाइक लकड़ी की मदद से बनाई जाए। दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या ये बंदा सेम वैसी बाइक बना पाएगा जो उसे पानी में मिली थी? खैर आपको जो भी लगता है वीडियो लास्ट तक देखना, आपको सब समझ में आएगा। ये बंदा एक बाइक की फोटो लेकर उस लकड़ी पे चिपका देता है और उस लकड़ी को पूरा बाइक के शेप में काट देता है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मुझे आपसे एक बात पूछनी थी, क्या आप अपने माँ बाप से सच्चा प्यार करते हो? अगर करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलो वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। इस बंदे ने टायर से लेकर हैंडल तक पूरा मटेरियल एक लकड़ी से बनाया है और एक बहुत खूबसूरत बाइक लकड़ी से बनकर तैयार हो चुकी है जो अच्छी तरह से दौड़ भी रही है। तो दोस्तों आपको ये लकड़ी की बाइक कैसी लगी कमेंट में जरूर बता देना।